दोस्तों आज मेरे पास पल्सर NS 125 सीसी बाइक है। इसके अंदर प्रॉब्लम ये है दोस्तों, देख सकते हैं इसमें बहुत ही बुरा आवाज़ आ रहा है बाइक के अंदर। आवाज़ सुनिए इसका। इस बाइक के अंदर आवाज़ बहुत ही बेकार सा आ रहा है, जैसे टाइमिंग चैन वगैरह इसका पूरा ढीला हो चुका है। लेकिन ये बाइक अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, बहुत कम चला हुआ है ये बाइक, अभी बहुत कम ही चला हुआ। मैं चाबी आन के यहाँ पे दिखाता हूँ मीटर में। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा इस जगह पे 14,000 अभी बाइकें चली हुई है। लेकिन इसमें से बहुत ही भयानक खतरनाक खतरीला आवाज़ आ रहा है, तो इस आवाज़ को मुझे ख़त्म करना है। प्लस इसका मतलब बाइक देखा काफ़ी टाइम से मुझे लगता है चलती कम है, रखी हुई ज़्यादा रहता है। ये इसका केबल वगैरह पूरा ख़राब हो चुका है। इधर भी ये देखेंगे, इसका काफ़ी बुरा कंडीशन है बाइक का। तो मैं इसको ओपन करता हूँ। इसको ओपन करने के लिए भाई सबसे पहले मुझे इसका सीट वगैरह पूरा बाइक को भंगार बनाना है, टंकियों की सब ओपन करना पड़ेगा। तो इसको मैं फटाफट से ओपन कर लेता हूँ, फिर इसके इंजन में बात करेंगे क्या प्रॉब्लम है। टाइमिंग चैन ही ख़राब हो चुका है या इसका कोई अन्य दिक्कत है इस बाइक के अंदर। तो मैं फटाफट से इसको ओपन कर लेता हूँ, सीट वगैरह सब इसका। दोबारा देख, एक बोल्ट दोस्तों इसका टंकी सीट हमने ओपन कर दिया। अब टंकी ओपन करना पड़ेगा। टंकी के ओपन करने के लिए एक बोल्ट हमें आगे से इसको ओपन करना पड़ेगा, ये वाला यहाँ से अंदर से यहाँ पे। और उसके बाद एक इसका पैनल हमें यहाँ से ओपन करना है, दोनों साइडों से इस पैनल को। यहाँ पे एक स्क्रू देखने को मिलेगा और यहाँ से 12 mm का एक ये बोल्ट है और एक ये वाला बोल्ट। इन दोनों बोल्ट को हम जब ओपन करेंगे तो इसका टंकी हमारा उठ जाएगा आराम से। और एक यहाँ आगे पे देख सकते हैं हैंडल के यहाँ पे एक 12 नंबर का बोल्ट दे रखा है। फिर इसको हम टंकी को आसानी से हटा देंगे। दोस्तों टंकी का हमने सारा बोल्ट ओपन कर दिया है, अब इसको निकालेंगे केवल। तो निकालने से पहले आपको मैं बता दूं, यहाँ से इसका मीटर का एक जो वायर होता है फ्यूल मीटर वाला, इस हर ग्रीन कलर के जो इसे हटा देता हूँ। और यहाँ से इसका पेट्रोल टी दे रखा है, कार्बोरेटर वाली, इंजेक्टर इसके अंदर नहीं है, कार्बोरेटर वाली बाइक है। तो यहाँ से पाइप को हटाना पड़ेगा। अंदर देख सकते हैं यहाँ पे दे रखा है इसका पेट्रोल पाइप। पेट्रोल को हम इस प्रकार से बंद कर देंगे, पेट्रोल हमारा बंद हो जाएगा। फिर इसके बाद यहाँ पे पेट्रोल का पाइप निकालूंगा अंदर से। टंकी हल्का सा हटा देता हूँ। इसका पेट्रोल का पाइप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे हटा दिया, कार्बोरेटर से यहाँ से नहीं निकला। तो इसका टैंक में पूरा हटाता हूँ, देखता हूँ निकलता है। ऐसे ही पूरा कवर हटाना पड़ेगा इसका। ये है दोस्तों NS पल्सर। टैंक मैंने हटा दिया, यहाँ पे नीचे रख दिया हूँ। और अब इसको मैं ओपन करता हूँ, ये रबर वगैरह हटाता हूँ अंदर से। अब इसके जो ये ऊपर का हिस्सा है मुझे इसे ओपन करना है। देखता हूँ इसका टाइमिंग चैन ढीला हो गया है या इसका टैपिड नोज आवाज़ कर रहे हैं। ठीक है, तो 8 mm की टी लेके एक ऊपर से बोल्ट को खोलेंगे। 1 2, एक यहाँ पे दे रखा है 3 और एक 4। इन 4 स्टॉक कवर को हटाएंगे, ओपन करेंगे। बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है भाई यहाँ पे खोलने के लिए टूल, क्योंकि यहाँ पे टी वगैरह हमारा सही से लग नहीं पा रहा है। इसको मैंने खैर ढीला तो कर दिया हूँ। सीधे मैं बात बताऊँ, अगर बजाज NS में अगर इंजन में टाइमिंग चैन फिटिंग करना हो, इंजन के अंदर हेड में काम करना हो, कुछ भी करना हो, तो यहाँ पे इसको इंजन को ऊपर खोलना बहुत दिक्कत हो जाएगा। इससे बेटर सबसे बढ़िया रहेगा इसका इंजन पूरा चेचिस से बाइक से बाहर निकाल के इसके बाद इसके इंजन में जो भी काम करना है वो करे। इसमें काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो जाएगा आपको, समय भी आपका लॉस ज़्यादा जाएगा, समय भी लग जाएगा। अगर बाहर इतनी देर में तो मैं इसका इंजन बाहर निकाल लिया होता और इसको आराम से सही कर देता, लेकिन नहीं भी कर रहा हूँ। काफ़ी मुश्किल जगह पे, वो भी गन चलाने के लिए भी जगह चाहिए। लेकिन यहाँ पे ये देख सकते NS के जो टोपी होता है कवर, ये वाला कवर के कुछ इस प्रकार से बोल्ट होते हैं। देख सकते हैं एक बुश लगा हुआ है, बुश टाइप का है। फिर रबड़ है यहाँ पे वेल्डिंग, फिर वार्फल वगैरह दे रखते हैं, पकड़े। अब यहाँ से इसको मैं कवर को हटाता हूँ। कवर तो आसानी से हमारा खैर निकल जाएगा, मतलब इसमें कोई दिक्कत नहीं है। बस यहाँ से इसको हटा दो, पाइप को पिला के इसे। तो पहले पाइप को निकालो, फिर कवर हटाओ। दोस्तों ये है इसका हेड, देख सकते कुछ इस प्रकार से। इसमें 4 वाल लगे हुए हैं और इसका टाइमिंग चैन है। आवाज़ क्यों कर रहा है इतना ज़्यादा, यही मुझे देखना है। गाड़ी को टॉप पे पहले लाता हूँ।
दोस्तों अभी ये बाइक मैंने आपको दिखाया था स्टार्ट करके, बहुत ही बुरा कंडीशन में आवाज़ कर रही थी ये, और मैंने मीटर में भी दिखाया था। ये बाइक चली हुई थी केवल 14,000 किलोमीटर, ठीक। और मैं भी इस संकोच में था कि भाई 14,000 किलोमीटर में बाइक का टाइमिंग चेन कैसे आवाज़ कर सकता है। ये तो नामुमकिन है किसी भी बाइक का, मतलब बजाज बाइक में मैं तो कभी भी नहीं कहूँगा कि 14,000 किलोमीटर बाइक चलेगी और इसका टाइमिंग चेन आवाज़ कर जाएगा। ठीक है, NAF वगैरह खैर की 125 सीसी की बाइक है, 14,025 का टाइमिंग चेन कभी भी आवाज़ नहीं करना चाहिए। वो मान लीजिए गलती से इसमें मोबिल डालना भूल जाएगा कोई, तो गाड़ी ओपे चला दे तो हो सकता है फ्रीज हो जाए, लेकिन टाइमिंग चेन फिर भी आवाज़ नहीं करेगा। तो इसमें मैं इसके कमी तक पहुंच चुका हूं। तो एक बार मैं आपको दोबारा दिखा देता हूं। इसका मीटर देख सकते हैं, ये मीटर है, और यहाँ पे आपको नज़र आएगा 14,000 किलोमीटर ही बाइक चली हुई है। मीटर में आपको नज़र आ रहा होगा उसे, हाँ दिख रहा है 14,000 किलोमीटर चली हुई है बाइक। तो यहाँ पे मैं इस सोल्यूशन यहाँ तक पहुँच गया हूँ। देख सकते हैं इसका टाइमिंग चेन जो ये लगा हुआ है, ये है टाइमिंग चेन। अगर मैं बात करूँ इसका टाइमिंग चेन लगाने का, अगर मान लीजिए टाइमिंग चेन आवाज़ भी करने लगा है NAF बाइक का, तो हम टाइमिंग चेन को बाइक के अंदर ही इंजन जो रहेगा उसमें नहीं फिट कर सकते हैं। देख सकते हैं अलंकी का बोल्ट दे रखा है 6 mm का, यहाँ नीचे अलंकी वाला बोल्ट है इस जगह पे। तो इसको ओपन नहीं कर सकते। कहाँ से ओपन करने के लिए जगह नहीं दे रखा है यहाँ पे। इसको आप फिर इसका जो लेग गार्ड दे रखा है, इसको हम ओपन करेंगे फिर भी जगह नहीं बन पाएगा कि अलंकी को यहाँ पे लगा दे। ये जो दे रखा है अलंकी वाला बोल्ट, ये इससे हो सकता है कि यहाँ पे अगर जगह किसी जुगाड़ से हम खोल ले तो खोल लें, नहीं तो भाई सीधे सीधे मैं बात करूँ, टाइमिंग चेन भी अगर इसमें फिट करना पड़े आपको, तो इसका सीधे सीधे इंजन को हमें बाहर निकाल के ही लाना पड़ेगा, जब भी हम इसका टाइमिंग चेन फिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं कमी इसमें बता दूँ आपको क्या हुआ। 14,000 10,000 के बाद में मतलब NAF बाइक का जो टैपिंग नोज होता है, टैपिड देख सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा ढीला हो चुका है। देख सकते हैं मैं हिला रहा हूँ इसको, केबल को थोड़ा साइड में कर देता हूँ, ये फिर आपको अच्छे से समझ में आएगा। इसको मैं कहीं रोकता हूँ। ये है इसका टैपिड, जिसे हमें सेट करना है। ये 10-12 हज़ार किलोमीटर जब बाइक चल जाती है, चाहे पल्सर हो या अपाची हो या NAF हो, T20, इन सब का टैपिड लूज़ हो जाता है। इसका काफ़ी ज़्यादा लूज़ हो चुका है, देख सकते हैं आवाज़ कर रहा है, ये बहुत ज़्यादा लूज़ है दोनों के दोनों, इस वजह से ये आवाज़ कर रहा है। तो बहुत ज़्यादा ढीला हो चुका है, इस वजह से आवाज़ आ रहा है बाइक के अंदर। अभी मैं टैपिड सेट कर दूँगा तो आवाज़ बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा। एक बार मैं कार्बोरेटर में भी पेट्रोल होगा, थोड़ा बाइक को स्टार्ट करने का प्रयास करता हूँ, स्टार्ट करके दिखा देता हूँ, आवाज़ इसका अच्छे से आपको सुनाई देगा। और फिर मोबिल यहाँ से निकलेगा बेधर, इस प्रकार से अगर स्टार्ट करूँगा तो आवाज़ आपको सुनाई पड़ ही गया होगा। और मोबिल देख सकते कितना प्रेशर मारा, धक्का काफ़ी तेज़ ऊपर तक। तो एक बार मैं फिर गाड़ी को टॉप पे लगाता हूँ और टैपिड को सेट करके फिर दोबारा स्टार्ट करके आपको आवाज़ सुनाता हूँ। आवाज़ कर रहा है, बाइक की नहीं कर रही है। तो बाइक को टॉप पे लाता हूँ, यहाँ से मैं केम को देख के टॉप लगा रहा हूँ बाइक को किक की मदद से। बाकी तो इसका आपको पता ही है, इधर से भी टाइमिंग का सिस्टम देखने का नहीं दे रखा कि यहाँ पे हम देख सकते हैं इस साइड में मैग्नेट का जो है पूरा बंद कर दिया है। यहाँ पे जो टाइमिंग वाइमिंग यहाँ से हम मिलाते हैं, तो इसको हम टैपिड सेट करने के को टैपिड सेट कर देता हूँ फटाफट। उसके लिए हमें टूल चाहिए, एक हमें स्पेनर 8 mm का और फिर 8 mm का रिंच, चाबी हो। मैं चाबी का प्रयास करूँगा वहाँ पे, क्योंकि चाबी आसानी से लग जाएगा। स्पेनर हो सकता है वहाँ पे दिक्कत करे। टैपिड कूलर मेरा कहाँ पे है, ये है, और ये है 8 mm का रिंच। हमारे इधर भाई से रिंच बोलते हैं, चाबी बोलते हैं कि बहुत जगह। और ये 9 नंबर हमें यहाँ पे लगाएंगे, देख सकते हैं 9 नंबर मैंने यहाँ पे लगा दिया है। और इसको ढीला करूँगा, इसको भी और फिर इसको भी। अरे यार लग गया हाथ में, दोनों को ढीला, चारों को ढीला करूँगा इसी प्रकार से। अपन ढीला कर दिया है टैपिड को, मतलब नट को। अब इसको मुझे टाइट करना है केवल, तो मैं इसको हाथ से ही टाइट कर दूंगा, क्योंकि ज़्यादा टाइट नहीं करना है, हल्का हल्का टाइट करना है बस। इसको ऐसे घुमा देंगे और इसको भी घुमा देता हूँ। दोस्तों मैंने इसके टैपिड को एडजस्ट कर दिया है। अब ये देख सकते हैं केवल 5 किलो इसके अंदर है, और
जो अप डाउन ऊपर नीचे हो रहा था टिक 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 टिक, इसको मैंने पूरा परफेक्ट सेट कर दिया है। अब बाइक को स्टार्ट करके देखता हूँ आवाज़ आ रहा है कि नहीं आ रहा है बाइक के अंदर से। ठीक है, अभी 14,000 पे टाइमिंग चेन तो इसका कभी भी ख़राब नहीं हो सकता, मैं गारंटी दे सकता हूँ। इसका टैपिन नोजी आवाज़ कर रहे थे बाइक के, देख सकते आवाज़ बिल्कुल साइलेंट हो गया बाइक तक। अब यहाँ पे मोबिल का प्रेशर काफ़ी तेज़ है, इस वजह से मैं बंद कर देता हूँ बाइक को। आवाज़ वगैरह बिल्कुल परफेक्ट हो गया बाइक का, अब आवाज़ में कोई दिक्कत नहीं है। एक बात मैं आपको दोबारा बता देता हूँ, अगर इस बाइक का टाइमिंग चेन आपको फिट करना पड़े तो इसका पूरा इंजन आपको बाहर ही निकालना पड़ेगा, क्योंकि टाइमिंग चेन फिट करने के लिए जगह नहीं दे रखा है, क्योंकि इसके हम बोल्ट वगैरह ओपन नहीं कर सकते हैं। तो अगर कभी भी आपको टाइमिंग चेन इसका फिट करवाना पड़ेगा तो इंजन को बाहर ही निकालना पड़ेगा, जब भी इसमें काम कर सकते हैं, क्योंकि बहुत दिक्कत हो जाएगा अगर इसके अंदर हम टाइमिंग चेन लगाने का प्रयास करेंगे तो हमने भाई अब इसको पूरा फिटिंग कर देता हूँ बाइक को। आपको पता ही चल गया कि टैपिट इसकी आवाज़ कर रहे थे। NF वगैरह, पल्सर, अपाची वगैरह जो 220 सीसी हैं, T20 वगैरह बाइक है, 10,000-12,000 किलोमीटर चलने के बाद इसका टैपिट को अवश्य एक बार चेक करवा लें अपनी बाइक का। तो अब मैं इसका कवर वगैरह सब फिट कर देता हूँ, और उसके बाद बाइक का मुझे सर्विस भी करना है। एयर फिल्टर के बारे में बात करूँगा मैं आपका, एयर फिल्टर जो होता है इसके बारे में, तो मैं इसे पूरा फिटिंग कर देता हूँ। तो थैंक यू दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में कुछ नया टॉपिक लेके आऊँगा, उसके बारे में बात करेंगे। अभी मैं इसका क्लच भी ओपन करूँगा, क्लच का भी वीडियो बनाऊँगा। ठीक है।